हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब फ्रेंड्स। आज की वीडियो में नेट पिकिंग करने वाली हूँ एंड नेट मसाज करूँगी, नेक क्रैकिंग भी करूँगी एंड थोड़ा सा लास्ट में मैं बन बनाऊँगी। तो आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगा, ठीक है। और हम लोग मस्ती भी कर रहे थे। एक ही में ज़्यादा मैंने वीडियो बना दी क्योंकि मेरी सिस्टर उसके बाद में चली जाएगी, इसलिए मैंने साथ में बहुत सारा वीडियो बना लिया है। तो चलिए, पसंद तो आएगा ही आप लोगों को। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। आप लोग बताइएगा, तब देखिए आप लोग एंड सॉन्ग को एंजॉय कीजिए। मैं सभी में वॉइस ओवर नहीं कर सकती, पता है, सभी में वॉइस ओवर नहीं कर सकती, इसलिए मैं आप लोग ऐसे सॉन्ग को